सो साबिना गाइस अलग दिन आगे दे याते पानी थाका नै पूरा सुक्का तो काली राती ते ऊपर साइड ते बेसी पानी गिरिसे होला पूरा पानी फ्लड होइकिन आइसे सबै तो आमी खान लाए तो धान खेती ते पूरा डुबाई दिसे आरो रास्ता ते पूरा पानी पानी आरो एते तो धान लगाबले एते तो पूरा कुनबा जगाते धान लगाइ आसे कुनबा जगाते धान लगाबले भी पारा नै पानी बेसी हुआ परा ना तो साबिना याते पूरा सुक्का থাকিছে 2 दिन आगे दे तो इटा तो पानी पानी हिसे तो 2-3 आली तो लगाइसे भी होला काली आरो सबै तो आमी खाला धान खेती तो हराई जैसे पानी परा पानी लगा टाइम ते नाहे आरो ना लगा टाइम ते ठीक परा हे दे एनेका से इटा तो पूरा आरो ना गाइस आमी खाला तो ऊपर साइड ते पहाड़ ला उफाले पटकाइला उफाले पानी गिरिसे गले तो एनेका बारी किना हे दे अचानक परा राती ते आइसिले So hello guys, welcome to my YouTube channel. So ita to moi bazar jai ase to pani pani ase sabo kenaka hobo to jai to ase hole bi bridge te manu khan koi ase pura pani hoise koi kina to jai kina sabo parise kole to bridge pora jabo na parile to aru ghuri kina aibo laga hobo to guys apni khan mala channel to noi ase kole to like comment share subscribe kar dibi aru last tak sai dibi साबिना गाइस इमान स्पीड एतु पानी ते जाइसे गले ना सिधै লৈ যাব नबाजिब साबि तो इमान स्पीड আছে आरो ना गाइस मर्निंग ते तो आरो बेसी बारी किना आइसे कइसे तो इटा तो অলপ सुकाई আছে एना कइ আছে मानु खान परा ना याते लगा तो बेसी डांगर होइसे कइसे मर्निंग फाले तो एया साबि आमी खान लगा ब्रिज तो इमान भट्टा पानी आइसे कइसे मर्निंग फाले तो साबि तो অলপ सुकाई किना जाय আছে इते इते तो पूरा भट्टा থাকিছে কইছে এতি জায়গাতে না पानी भय भी लागे ओ गाइस ए पानी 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 हो जैसे बाजार हां हां का बाजार बाजार भया बहुत रिक्स परा भिडिओ बनाइ আছে गाइस बेसी भय लागि আছে इमान हिली আছে दलंग त बापरे एतु साल तो ब्रिज भी লৈ যাব जिसना আছে पानी तो बेसी देखा तो साबि तो बापरे आरो एतु खान बच्चा खान तो भय भी নাই केनेका माछ मारि আছে साबि तो ओइ डेंजर আছে দে এতু খান মই তো ইয়াতে পুরা পার হবলে বেশি দুখ পাই আছে আর তাইখান চাবি তো কেনেকা মাছ মারি আছে ধরি আছে পাই না নাপাই না জানে এনেকাতে মাছ পাই গাইস মই তো ইমান পাব জিনা তো নালাগে পাইছে ওলা তাইখান তো চাবি তো পানি তো ইমান স্পিড আই আছে ইয়াতে गिरिसे কলে তো হইছে টাটা বাই বাই हां हाय पार होई किना आइছে যে যেনে তেনে ইমান হিলি থাকে ব্রিজ তো পানি भी বেশি হইছে আৰু গাইস বজাৰ भी পৌঁছি যাইছে আৰু আজি তো ইমান মানুহ भी নাই होला বজাৰতে भी অলপ খালি খালি দিছে না লাগি আছে কিলে গলে পানি गिरिছে না এটো পৰা पूरा रास्ताते पानी पानी আছে আমি খালা তাতে তো সুমো যাব কইছিলে ইমান জাম গাড়ী আৰু গাইস পানী भी गिरि আছে অলপ অলপ হলে সাবিনা সান भी লাগি আছে আৰু মই ইয়াতে চুমু আই যাইছে দে বজাৰ পৰা ইয়াতে আই যাইছে কিলে কলে বুচু লাগা দবাই লবলে আইছে আজি itu dite dibi so guys buju laga dawai bi loi kina ite bazar phale aru bi jai ase de aro sabina bazar laga rasta to iman bisi bia charte bi pahunchi jaise guys so गर्मी ase de ite to aro bi so guys moila sandal ghorte lagabole to নাই তো পুরা আজি একটা লব কই কিনা আইছে ইয়াতে
चप्पल लगा दुकान ते चाव पारि आछे आपनि खान खतरा एतु लैसे गाइस एकटा सैंडल तो बजार भी हो जाइसे आरो मैं दुकान पहुँची किने आपनि खानके लग पाब दे पूरा गरम आछे इटा तो सैंडल भी लै लैसे तो दुकानते যাব इटा घरते যাব लैसे मैं आरो सामान भी हो जाइसे दुकान लगाबी तो आपनि खानके घर पहुँची किना दुकानते लग पाब दे 1 hour later. So guys दुकानते भी आइ पहुँचिसे आरो ना गाइस चाबी ना दिनते तो एकटा भी मानु नाथाके दे एनेका आजिकाली ला दिनते एकदम आलसी हो जाय आरो एतुवे थाके एकटा साथी মই লাগা चाबी मैं अलप एने करि किने चाइ सकले आरो सान भी इতিয়া पूरा लागि किना आछे आरो पानी भी पूरा सुकी जाइसे याते लगा तो आरो रास्ताते अलपे आछे चाबो पारि आछे गाइस आपनि खान मानुवे নাই अरे मानु নাই কৈছে एकटा मानु तो जाइছে मानु নাই কৈ থাকিছে मानु तो बेरे तो गाइस सो साबिना गाइस एनेका आछे दे तो सैंडल लगा डिजाइन तो आरो मैला थेंग तो इग्नोर करि दिबि गाइस खतरा आछे केनेका आमी खान लगा काका परा तो बेरी सिगरेट एक भी ना खाए की खाए स्मोकिंग खाए इतु भी होममेड किनी किना ना खाए निजे कंपनी आरो गाइस इते तो दिनते तो मानु भी नाहे दुकानते आलसी आछे ओ शनिबार मानु हाते पैसा नाइ होला आरो नेकाय बहि থাকিব লাগে মই হাতে 1000 আছিলে দি দিছে হয় तो आज तो मैला किबा हप्ता बाकी खादो দিব ओला एतु निमिते बइब लगा हो जाए आज सैटरडे आछे तो अलप हले भी पाबो ओला कोइ किने एकदम आशाते बइ आछे आज तो गाइस लास्ट तक चाइ दिबि केनेका हबो হয় एतु नाला पानी तो खत्म सुकी जाइसे सो एनेके आछे दे पूरा ऊपर साइडते ना ऊपर साइडते बेसी पानी गिरसे गले पूरा याते बारी किना आइ जाए आरो अलप टाइम पानी रुखिसे गले तो आरो सुकी जाए सो आरो ना गाइस चिप्स मैं आज चिप्स भी आनिसे चिप्स भी एकटा भी थाका नाइ तो एतु भी चिप्स भी की कब ना गाइस बेसी लाभ भी नाइ 10 टाका लगा तो 10 टाकाय लाभ आछे आरो किले गले एतु भी एकटा हावा जाइसे गले तो एतु भी होइसे खत्म तो खाइसे गले भी लस आछे तो एतु आछे दे तो छोटो दुकान देतो ना लाभ तो बेसी तो नाइ 10 टाका ला तो 10 टाकाय थाके 5 टाका ला तो 5 टाकाय आरो एनेके आछे बेसी लाभ भी ना थाके तो आज मैं नतुन चॉकलेट आनिसे मिक्स फ्रूट एतु मिक्स फ्रूट लगा फ्लेवर सब मिक्स थाके याते तो नतुन तो एतु भी 5 टाका 1 टाका आछे एकटाते तो एतु लगा दाम तो 150 पिस थाके आरो 150 लिखि किना आछे याते 130 लय 20 लाभ आछे एतुते ना तो आज नतुन आछे एतु वाला मिठाई साबिना वाटरमेलन लगा दिसना सेप आछे सो एनेके आछे ओ छोटो दुकानते गाइस की कब एकदम लाभ तो बेसी ना थाके हले भी अलप ना मैं राखिबले तो बेसी मन दुकानते आरो 1 टाका 2 टाका निमिते आछे दुकान छोटो पान दुकान तो आरो चिप्स खानते तो बेसी लाभ नाइ मानु खान भाबि थाके होला बेसी लाभ देखिबले तो इमान बेसी देखे तो ना बेसी लाभ ना थाके आरो एतु भितरते एकटा फाटिसे गले भी लस निजे लगा लस हो जाए आरो अलप हावा जाइसे गले भी लस आरो बिस्कुट खानते भी सेम तेनेके आछे 10 टाका ला तो 10 टाकाय 20 टाका ला 20 टाकाय एनेका लाभ थाके ना तो एतु भी किताबा तो आमी खाबो लागे घरते भी खाबो लागे किताबा मैं भी खाइ दिए तो लाभ परा भी अलप तो लसे हो जाए वाला मैला दुकान दे तो आरो एनेके आछे आरो आपनि खानके तो मैला मैं बजार करा लगा तो भिडिओ तो इमान करा नाइ ताते तो हदाय देखाय थाके आपनि खानके ना आपनि खान तो जाने मैं दुकान लगा सामान लय किना आरो मुड़ी भी लय किना आइसे आरो पान तामुल लगा पत्ता थाका नाइ ना थाका नाइ सो आप लोग देख के बता देना आज का मेरा ये वीडियो कैसा हुआ है सो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर देना और ज़्यादातर शेयर कर देना मेरा ये
वीडियो और ऐसे मुझे सपोर्ट करते रहना, ये बोल के मैं आज आप लोगों को साथ में यहाँ पर एंड कर रहा हूँ। मेरा आज का ये वीडियो यहाँ पर एंड कर रहा हूँ। बाय बाय गाइस, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।